एक नौजवान लड़का राहुल 2018 में भारत के हिमालय पहाड़ों पर ट्रैकिंग के दौरान रास्ता भूल गया। बर्फबारी शुरू हुई, मोबाइल सिग्नल बंद और तापमान माइनस में चला गया। उसने अपने बैग में रखी स्टील की बोतल में बर्फ पिघलाकर पानी बनाया और अपने टेंट के अंदर मोमबत्ती जलाकर थोड़ी गर्मी बनाए रखी। 3 दिन तक वो ऐसे ही जिंदा रहा, हर पल डर और उम्मीद के बीच। चौथे दिन एक रेस्क्यू हेलीकॉप्टर ने उसके टेंट के धुएं को देखा और उसे बचा लिया गया। बाद में उसने कहा, मुझे यकीन ने बचाया, मौसम ने नहीं।